तो यहाँ पर देख सकते हैं मुझे एक प्रोडक्ट जो रिसीव हुआ है 99india.com से। तो अभी मैं इसकी अनबॉक्स करने वाला हूँ। इससे पहले मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बनाया था जिसमें आपको मतलब इस वेबसाइट एक ऐसा वेबसाइट है जहाँ से आपको चीप प्राइस में प्रोडक्ट मिल जाता है। तो वो वीडियोस अगर आपने अभी तक नहीं देखी जाके ले दीजिए। उससे पहले वेलकम बैक टू माय चैनल, स्वागत है आप सबका फिर से एक नए अनबॉक्सिंग में। तो चलिए इसको फटाफट से अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं इसके अंदर जो प्रोडक्ट मिला है वो किस तरह से है। और इस वेबसाइट का एक ऐसा बात है कि इसमें आपको जो प्रोडक्ट है बहुत ही चीप प्राइस में मिलेगा, बट यहाँ पर आपको शिपिंग चार्ज पे करना पड़ता है। तो कभी कभी जो शिपिंग चार्ज बढ़ जाता है, जब मैंने इसको ऑर्डर किया था तब इसका शिपिंग चार्ज 39 रुपीज़ था और अभी आप जाके चेक कर सकते हैं, अभी जो वीडियो बना रहा हूँ तब भी 39 रुपीज़ है। तो अभी इसके अंदर 3 हेडफोन है और उन तीनों हेडफोन का जो प्राइस है वो 39 रुपीज़ करके है। तो मुझे टोटल जो पे करना पड़ा था 186 रुपीज़, 39 रुपीज़ मुझे जो शिपिंग चार्ज पे करना पड़ा था। तो अभी इसकी अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं इसकी क्वालिटी किस तरह से। तो चलिए फटाफट से इसकी अनबॉक्स कर लेते हैं। ये जो प्रोडक्ट है मेरे पास आया 99india.com से और ये जो मेरा डिलीवर हुआ सिर्फ 2 दिन में हुआ। तो मतलब इसका डिलीवरी जो बहुत ही फास्ट है और इसका मैंने वीडियो जो बनाया था लाइव प्रूफ ऑर्डर करके दिखाया था और ये सिर्फ इसमें बहुत ही चीप प्राइस में इसमें प्रोडक्ट मिलता है उस वेबसाइट में। तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे जाके देख लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इसको फटाफट से मैं अभी ओपन करता हूँ। तो इसको यहाँ से कट कर देता हूँ, उसके बाद यहाँ से इसको निकाल लेता हूँ। क्लियर यहाँ पे नाम देख सकता है, अरशद मेरा नाम लिखा हुआ है और यहाँ पे नीचे एड्रेस लिखा हुआ है। अंदर एक बिल दिया गया है या तो फिर कुछ और होगा तो देख लेता हूँ। टोटल मुझे पे करना पड़ा था 186 रुपीज़। यहाँ पे देख सकते हैं क्लियरली लिखा हुआ है। मैन इसका ईयरफोन और एक ईयरफोन तो ये है, आप इसके अंदर देख सकते हैं। और बेसिकली मुझे ये जो ईयरफोन है बहुत ही अच्छा लग रहा है, अभी ऐसा तो दिख रहा है। और एम स्टिक का इसका ब्रांडिंग है और इसको अंदर में देख सकते हैं ये ईयरफोन निकलता है एक, जो देखने में तो अच्छा ही है। अभी देखता हूँ इसको यूज़ करके कि इसका बेस साउंड क्वालिटी किस तरह से है, ठीक है। अभी दूसरा जो देखता है अंदर में जो मुझे एक ये मिल रहा है, तो ये वही वाला है जो मैंने बहुत सारे ये हेडफोन मंगा चुका हूँ, ठीक है। कभी 100 रुपये में, तो कभी 150 में और कभी 1 रुपये में। तो वही वाला है, तो इसको चेक करने का ज़रूरत नहीं है। अभी इसको चेक करेंगे कि सही है या नहीं। तो मेन जो है ये है और टोटल मुझे पड़ा 186 रुपीज़। तो 9 जो मुझे पे करना पड़ा था और 39 रुपीज़, 39 रुपीज़ जो शिपिंग चार्ज पे करना पड़ा था। और दोनों 49 का, ये भी 49 का, ये दोनों 49 का। तो टोटल मुझे पे करना पड़ा था 186 रुपीज़। और अभी भी ये अवेलेबल है, तो उसका शिपिंग चार्ज कभी नीचे ऊपर होते रहता है। एक बार जाके चेक कर लीजिए। अगर पहली वाली वीडियोस नहीं देखे जाके देख लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।